हेलो बच्चों, लेट्स रीड द क्वेश्चन। क्वेश्चन बोल रहा है हिकअप, दैट इज हिकअप इज ड्यू टू द एक्टिविटी ऑफ ए इंटरकोस्टल मसल्स, बी फूड इन एयर ट्रैक्ट, सी डायफ्रैगमा और जर्की, इनकम्प्लीट इंस्पिरेशन या डी इनएडिक्वेट ऑक्सीजन इन एनवायरनमेंट। तो आइए हम पहले इस क्वेश्चन का की कंसेप्ट डिस्कस करते हैं। तो की कंसेप्ट हमारा है अबाउट द हिकअप्स। हिकअप्स क्या होता है? हिकअप्स जो हमारा होता है, दे आर कॉज्ड बाय इनवॉलेंट्री, जो कि हमारे कॉन्शियसनेस में नहीं रहता, इनवॉलेंट्री जो हम कंट्रोल नहीं कर सकते, तो इनवॉलेंट्री कॉन्ट्रैक्शंस ऑफ डायफ्रैगमा। अब डायफ्रैगमा क्या है? जो हमारा डायफ्रैगमा होता है, दिस डायफ्रैगमा, ये क्या है? दिस इज द मसल जो सेपरेट करता है, मसल दैट सेपरेट्स हमारा एब्डोमन, चेस्ट फ्रॉम एब्डोमन। एंड ये किसमें इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है? इट प्लेज एन इंपॉर्टेंट रोल इन ब्रीदिंग, हमारे ब्रीदिंग के प्रोसेस में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो जो हिकअप्स है वो दो इनवॉलेंट्री कॉन्ट्रैक्शंस रहते हैं, एंड दीज लाइक द जर्की मूवमेंट्स ऑफ डायफ्रैगमा की वजह से, जर्की मूवमेंट्स ऑफ डायफ्रैगमा की वजह से हमारा हिकअप्स जनरेट होता है। तो क्या होता है, देखिए जो इनवॉलेंट्री कॉन्ट्रैक्शंस है वो क्या करता है, हमारा जो वोकल कॉर्ड्स है उनको क्लोज, ब्रीफली क्लोज हो जाते हैं। दे क्लोज मतलब बहुत क्लोज हो जाते हैं, क्लोज वेरी ब्रीफली। जो हमारा साउंड प्रोड्यूसिंग जो होता है वोकल कॉर्ड जो टिश्यू होते हैं, दे क्लोज वेरी ब्रीफली, जिससे क्या होता है, हमारा हिकअप्स जनरेट होता है। जो एक कैरेक्टरिस्टिक साउंड होता है उसका, दैट इज हिकअप्स जो जनरेट होता है। तो देखिए इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? इसका आपका जो इस क्वेश्चन का करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, डायफ्रैगमा उसका जर्की इनकम्प्लीट इंस्पिरेशन का कारण। तो होपफुली बच्चों आपको समझ आ गया होगा। थैंक यू सो मच एंड बेस्ट ऑफ लक।